मैं मनोहर पराशर आज आप सभी के सामने पांचाली पीर सुनाना चाहता हूँ। हे गोविंद ना ढाल कोई, ना ही सुख ना साथ कोई। यज्ञ से निकली यज्ञ सेनी हूँ मैं, अग्नि अंश श्रेणी हूँ। सर्व सुंदर सर्व कौशल मैं, द्रौपद पुत्री पांचाली। संघर्षता की तरलता से पूर्ण मैं ही महाभारत की कहानी हूँ। तो ये एक वार्तालाप है चीरहरण के पश्चात, जो कि गोविंद श्री कृष्ण और द्रौपदी के बीच का है। तो सुनो गोविंद, मैं आज तुमसे कुछ बातें कहने आई हूँ। ये धर्म युद्ध जो हुआ था, क्या उसमें दोष मेरा भी था? जिसका हानि लाभ हुआ, दोनों पक्षों में कोई अपना मेरा ही था। जन्म पूर्व मांग लिए थे अंधकार, शोषण और कष्ट। मेरे पिता का ये कन्यादान ही था, कर दिया मेरा जीवन नष्ट। जीवन था या कारागार था, मेरा क्यों ऐसा हाल था? क्या मेरे कर्मों का ये बेड़ियों का जाल था? सर्व सृष्टि का सर्वोत्तम मेरे स्वयंवर का वो दिन आया, जब कोई लक्ष्य न साध पाया था। एक साधु ने निशाना लगाया था, लक्ष्य भेद के मछली आंख का जीवन साथी बनाया था। तभी पूछना चाहिए था मुझको, क्या आर्यवर्त में इंसानियत है? पार्थ, क्या तुम्हारे घर में भी कोई जानवर है? विवाह करके अर्जुन लेके मुझको मैया के पास गया। माँ, एक चीज लेके आया हूँ, बांट लो पांचों में। मैया ने कह के ना ध्यान दिया, टूट के बिखरी थी कई दफा। टूट के बिखरी थी कई दफा, इस बार मैं ध्वस्त हो गई। कान्हा की लीला मानकर मैं पांचों की हो गई। शासन न मिला तो क्या हुआ, इंद्रप्रस्थ का निर्माण होना था। दक्षक नाग से विद्रोह में भी गोविंद का रक्षण मिल रहा था। विश्वकर्मा के आशीर्वाद से माया नगरी बन ही गई थी। भव्य आंगन में तब एक सभा रखी गई थी। नेत्र होकर भी दुर्योधन वो माया का कुआं ना देख पाया था। गिरकर भीग कर पानी में वो क्रोध से घुर्राया था। मैं भी हंसी ना रोक पाई अपनी। अंधे का पुत्र अंधा कह डाला। मजाक उस एक के चलते उसने महाद्युत खेल डाला। द्युत सभा में मैं थी नहीं, न जाने फिर क्यों नीलाम हुई। मैं उनकी कोई चीज नहीं, ये बात पांचों को ना याद रही। खोकर खुद को पहले ही मुझ पर उनका ना कोई हक था। जब ब्याह कर मुझको लाया था, शायद तभी कह देना चाहिए था कि मुझ पर सिर्फ मेरा हक था। क्रूर राक्षस दुर्शासन के जब मुझ पर हाथ पड़े, तब मेरी रूह रो पड़ी। क्रूर राक्षस दुर्शासन के जब मुझ पर हाथ पड़े, तब मेरी रूह रो पड़ी। क्यों ना गोविंद मेरे साथ खड़े। लहू से लथपथ चीख रही थी कुरुओं की ना रूह कपी। भीष्म द्रोण सब मौन पड़े थे, धर्म की पूजा नहीं सड़ी। चीर हरण कर लो इसका कह के दुर्योधन हंस पड़ा। तब मुझे पता चला कि ये आर्यव्रत तो लाशों से भरा पड़ा। मैं तुमसे पूछती हूँ गोविंद, क्या क्या कसूर इसमें मेरा था? हे गोविंद, ना ढाल कोई, ना ही सुख ना साथ कोई। कृष्ण कहते हैं, मथुरा में जन्मा गोकुल का राज दुलारा हूँ। कन्हैया हूँ मन का, किस्मत से मैं भी हारा हूँ। गोविंद कहती मुझको पुकार, जो तुम लगा रही हो। यकीन मानो सखी, अपने पतंग की डोर मुझे थमा रही हो। धर्म स्थापना के खातिर इस धरा पर मेरा अवतार हुआ। अधर्म का साथी जो भी हुआ, सदैव उसका संहार हुआ। कंस हो या शकुनी हो, हर एक पर ही प्रहार हुआ। इस बार नहीं, हर युग में हर बार हुआ। सखी अब एक अश्क और ना बहाओ तुम, मित्र तुम्हारा साथ खड़ा है, जान जाओ तुम। नहीं था होना जो कभी एक ऐसा अधर्म हुआ था। मानव काल पर लगा दाग, नारी का अपमान हुआ था। द्रोणाचार्य और भीष्म पितामह सब थे इस कुकर्म के भागीदार। मौन सब देख रहे चीरहरण, किसी ने ना किया आधार। सखी अब एक अक्ष और तुम बहाओ ना,
नहीं था तुम्हारे कर्मों का फल जान जाओ ना, गुरुओं के दुष्कर्म से हुआ है ये अपराध, अपने गम मेरे संग बांट इस पीड़ा से बाहर आ जाओ ना। पूरे संसार को स्वच्छ एक नारी कर जाती है, अपनी आभा से मकान को घर बना जाती है, फिर कैसे हो सकती हो मलिन तुम बताओ ना, अपने इस मित्र से मन की पीड़ा ना छुपाओ ना, सखी अब एक अक्ष और ना बहाओ तुम। भले खेली हो शकुनी ने शतरंज की चाल, पर रहेगा तुम्हारा मित्र बनके तुम्हारी ढाल, हर उन अश्क का लेंगे हम प्रतिशोध सखी, है उचित तुम्हारे अंदर का वो क्रोध सखी। पकड़कर वहां अर्जुन की मैं न्याय तुम्हें दिलाऊंगा, दुर्योधन और दुर्शासन का रक्त तुम्हारे लिए लाऊंगा, धोकर उनसे केश अपने पुनः जीवित हो जाओ सखी, सखी अब और सखी अब एक अश्क और ना बहाओ तुम। लक्ष्य साधेगा भले ही वो ही बाण मैं अपने चलाऊंगा, लक्ष्य साधेगा भले ही वो ही बाण मैं अपने चलाऊंगा, भीम के गदा में बल तो होगा, भीम की गदा में वजन तो होगा, पर बल मैं अपना लाऊंगा, शस्त्र युधिष्ठिर पर उठेंगे ढाल मैं उन पर बन जाऊंगा, सखी अब एक अक्ष और ना बहाओ तुम, मित्र तुम्हारा साथ खड़ा है जान जाओ तुम। गीता का मैं ज्ञान हूँ, ये आखिरी पैराग्राफ है। गीता का मैं ज्ञान हूँ, मैं धर्म स्थापना ध्यान हूँ, आर्यव्रत के बदलते युग का मैं समय का बान हूँ, तुम्हारे हर एक दवा का मैं ही एकमात्र नाम हूँ, सखी अब एक अश्क और ना बहाओ तुम, मित्र तुम्हारा साथ खड़ा है।